ਸਤਿਕਾਲ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਡਾਇਟੀਸ਼ੀਅਨ ਕਮਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਔਜਲਾ, ਮੈਂ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਫੈਕਟਰ 8 ਡੈਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਹੈਮੋਫੀਲੀਆ ਏ ਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹਾਂ। ਹੈਮੋਫੀਲੀਆ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਮੈਨੂੰ ਬਾਏ ਬਰਥ ਤੋਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ 2008 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਕਾਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਨੀ ਡੈਮੇਜ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਮੇਰਾ ਰਾਈਟ ਨੀ ਡੈਮੇਜ ਹੋਣ ਕਰਕੇ 2008 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ ਰਿਪੀਟਡ ਬਲੀਡਿੰਗ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਕਾਰਟਿਲੇਜ ਖਰਾਬ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਓਸਟੀਓ ਆਰਥਰਾਈਟਿਸ ਹੋ ਗਿਆ। 2015 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2021 ਤੱਕ ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਪੇਨ ਕਿਲਰਸ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੱਦ ਤੱਕ ਫਿਜ਼ੀਓਥੈਰੇਪੀ ਜਾਂ ਔਨ ਡਿਮਾਂਡ ਫੈਕਟਰ 8 ਲਗਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਹਰ ਸਾਲ ਬਾਏ ਸਾਲ ਇਹ ਨੀਂਹ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡੈਮੇਜ ਆ ਇਹ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ 2017 ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ CMC ਹੋਸਪਿਟਲ ਆਇਆ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਹੈਮੈਟੋਲੋਜੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਅਤੇ ਔਰਥੋ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਸਲਟ ਕੀਤਾ ਐਂਡ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨੀਂਹ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੈਲਪ ਕਰਨ ਲਈ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ। 2008 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2021 ਤੱਕ ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਵੀ ਆ ਆਪਣੇ ਨੀਂਹ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕੀਤਾ ਪੇਨ ਕਿਲਰਸ ਨਾਲ ਜਾਂ ਫੈਕਟਰਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਨੀਂਹ ਦੀ ਪੇਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹੋਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਰਹੀ, ਸੋ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਬੋਬੀ ਜੋਨ ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਜੋਸਫ ਜੋਨ ਨਾਲ ਅੱਜ ਕੰਸਲਟ ਕੀਤਾ, ਔਰਥੋ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਮੈਟੋਲੋਜੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹੀ ਸੁਜੈਸਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨੀਂਹ ਦੀ ਸਰਜਰੀ ਕਰਵਾ ਲਓ, ਇਹਦੀ ਟੋਟਲ ਨੀਂਹ ਰਿਪਲੇਸਮੈਂਟ ਕਰਵਾ ਲਓ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸਪਿਰਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਡਾਕਟਰਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਰਜਰੀ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬੋਝ ਮੇਰੇ ਮਨ ਤੋਂ ਉਤਰ ਗਿਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਹੁਣ ਸਰਜਰੀ ਕਰਵਾ ਕੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸਪਿਰਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੋਂ ਠੀਕ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾਊਂਗਾ। ਅੱਜ 12 ਜੂਨ 2021, ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਸਰਜਰੀ ਪਲੈਨ ਆ। ਮੇਰੇ ਰਾਈਟ ਗੋਡੇ ਦਾ ਟੋਟਲ ਨੀ ਰਿਪਲੇਸਮੈਂਟ TKR ਸਰਜਰੀ ਅੱਜ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਡਾਕਟਰਸ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਉਹ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਆ। ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਇੱਥੇ ਐਡਮਿਟ ਸੀ, ਸੋ ਸਟਾਫ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੋਪਰੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਦਿੱਕਤ ਫੀਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ। ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਸਰਜਰੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੱਥਾਂ 'ਚ। Essentially what happened is, roughly about 11 years ago, he met with a road accident and he injured his right knee. He continued doing what he was for the next 4 years, managed reasonably well, but started to have repeated bleeds, and over a period of time the joint really got badly damaged, and now nearly for the last 4 years he's more or less homebound, hasn't really been walking much. And the interesting bit here is he got his brother, who is also a hemophiliac with a similar problem, operated a couple of years ago. It was interesting to see how he supported his brother through surgery, and now his brother, who has got well, has come to support him and see him through this part of his journey. He's got a very positive attitude. I'm sure he'll do well. So this is something that we've been doing quite regularly in the past few years,
I think it's an effort by both the Department of Rheumatology, Dr. Joseph John and his team, that we've been able to sort of see these patients through and rehabilitated back in society. So we're going to go in for surgery, and I'm sure it should go off well. I don't see any major issues. सो एज प्लैंड मेरा नी रिप्लेसमेंट सर्जरी मेरी हो चुकी है ते नी रिप्लेसमेंट सर्जरी दे ड्यूरिंग भी मैं कोई इन्नी कोई दिक्कत नहीं आई जो एक नॉर्मल सर्जिकल प्रोसीजर के होंदा है वह भी सीगा बहुत अच्छी सर्जरी सी सारिया टीम्स जिन्हिया भी इनवॉल्व सारे ने बड़ा अच्छा कोऑपरेट किया एंड मैं बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं हुई पोस्ट ऑपरेटिव भी रिकवरी के मैं कोई इन्ना मेजर इशू नहीं आया एंड मैं काफ़ी कंफर्टेबल रहा पेन मैनेजमेंट भी मेरी हॉस्पिटल ने बहुत अच्छे तरीके नाल की थी सारे स्टाफ ने बहुत केयर की थी सो मैं कोई इन्नी खास पेन भी फील नहीं हुई तो उन्हें आप हौली हौली टेपर ऑफ करते करते हूँ तो पेन किलर्स भी बिल्कुल बंद हो चुके हैं एंड मैं दोबारा हौली हौली हूँ वॉकिंग भी स्टार्ट कर दिती है विद द हेल्प ऑफ वॉकर एंड मैं वॉशरूम वगैरह आप चल जाना है एंड मैं कोई इन्नी ज़्यादा हेल्प की लोड़ नहीं पैंती बट हजे भी रिकवरी वास्ते मैं काफ़ी टाइम हजे लगेगा उसके वास्ते साडे फिजियोथेरेपी डिपार्टमेंट वाले मेरी हेल्प कर दे रहे हाँ जी गुड आफ्टरनून मेरी सर्जरी नूं कुछ दिन हो चुके हैं मेरी टोटल नी रिप्लेसमेंट जिहड़ी हुई सी ते डॉक्टर्स वालों भी मैनू यही कहा जा रहा है कि जिहड़ी रिकवरी है बहुत अच्छी चल रही है ऑर्थो की सारी टीम ते हेमेटोलॉजी की सारी टीम दोनों वालों रिस्पोंस बहुत पॉजिटिव आ एंड सब तो वड्डी गल इह है कि मैं खुद बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रहा हाँ जो मैं खुद तुरदा हाँ मैं वॉशरूम वगैरह आप चल जाता हाँ मैं बैड तो उतरन या बैड पर बैठने लिए मैं किसी हेल्प की लोड़ नहीं पैंती हाँ अजे वास्ते एडवाइस मैं डॉक्टर साहब ने यही किया है कि मैं वॉकर के नाल सपोर्ट लैके चलना बट वॉकर ना चलन दे विच भी मैं किसी प्रकार की कोई भी दर्द या तकलीफ नहीं है इन्ने साल पहली बार मैं ये महसूस किया है कि मैं बिना दर्द तो भी तुर सकता तो बाकी जो सर्जरी के रिगार्डिंग जो बंदे दे माइंड दे विच एक हुंदा है कि सर्जरी तो बाद पता नहीं की होएगा किन्नी की दर्द होएगी पूरा सहयोग इतने स्टाफ ने नर्सिंग स्टाफ ने प्लस सारे डॉक्टर्स ने जिहड़ा मैं इन्ना कंफर्टेबल रखा भी मैं कोई पेन फील नहीं हुई किसी तरह की भी कोई डिसकंफर्ट जी है मैं नहीं हुई तो मेरी फिजियोथेरेपी एंड एक्सरसाइज जो स्टार्ट हो चुकी हैं उन्होंने भी रिस्पोंस जो बहुत अच्छा आ रहा है तो हम कल मॉर्निंग जो मैं डिस्चार्ज करके घर भेज दिता जाएगा सो आई एम वेरी सैटिस्फाइड मैं बहुत खुश हाँ अपनी सर्जरी तो एंड मैं अपनी लाइफ का बहुत सही डिसीजन लिया जो मैं इतने आके अपनी सर्जरी कराई एंड बहुत सेफ हैंड्स के विच मैं रहा तो वास्ते मैं सारे डॉक्टर्स का सारे स्टाफ का बहुत धन्यवाद
हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम कमलदीप सिंह है, मैं हेमोफीलिया पेशेंट हाँ एंड आज पूरे 3 मंथ हो गए हैं मेरी टोटल नी रिप्लेसमेंट सर्जरी नू। एक छोटे जे टाइम पीरियड दे विच मेरी लाइफ इन्नी ज़्यादा चेंज हो गई है, इन्ना बैटर हो गई है मेरी लाइफ की क्वालिटी आफ्टर द सर्जरी के मैं दस नहीं सकता। ये जिन्हें भी डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ एंड होर जिन्हें भी टेक्नीशियन एंड अदर स्टाफ जिन्हें मेरी रिकवरी सीधा या असिधे रूप के हाथ से, मैं उन्होंने सारे का धन्यवाद करदा। बड़ी छोटी जी चीज़ है धन्यवाद, काश इस तो भी ज़्यादा व्डा कोई मेरे को वर्ड हों मैं वह यूज़ करता। अज जो चीज़ा मैं सोचनिया छड़ दित्तियां सीगियां कि मैं कर पाऊँगा, अज मैं वो करनिया स्टार्ट कर दित्तियां आ। मैं दोबारा एक्सरसाइज कर रहा हाँ, फिजियोथेरेपी कर रहा हाँ, अपनी जॉब पर जा रहा हाँ, अपनी जॉब के बैटर परफॉर्म कर रहा, अपनी फैमिली ने टाइम स्पेंड कर सकता, अपने भतीजे साइकिल चलाना सिखा सकता हाँ एंड वो खेल सकता हाँ। सो ये सारिया चीज़ा जो किसी टाइम पर बिल्कुल इंपॉसीबल हो गई सी, बिकॉज मेरा नी जॉइंट इन्ना खराब हो गया कि मैं स्टिक के सहारे तुरता सी, वो चीज़ा अच्छ खत्म हो गई हैं। मेरे ख्याल में मेरी स्टिक कितने आ मैं हूँ याद नहीं, कितने घर के किसी कोने के पई होएगी। सो मैं यही कहना चाहना है कि साढ़े को ऑप्शन है, अगर तुम्हें भी कोई इदा की प्रॉब्लम है तो जरूर एक बार आके CMC हॉस्पिटल के अपने कंसल्टेंट्स के नाल एक बार मिलो, जरूर उन्होंने अपनी प्रॉब्लम दसो, सो दैट आप मजबूरी बस होकर जीण की बजाए आप अपना ट्रीटमेंट करवा के जिंदगी खुल के जीए तो इंजॉय करिए। सो मेरी यही रिक्वेस्ट है सारियां नूं कि स्टे हैल्दी स्टे सेफ, अगर तुहानू कोई इशू है जरूर अपने डॉक्टर नूं मिलो, बिकॉज हर चीज़ का सल्यूशन कढ़िया जा सकता।